पुल्स हमारे सामने चेक करो। वॉश होके आ गई अपनी बाइक। टोटल है बिल 1200 रुपये का। सौरभ हिट्स, हाँ हाँ जस्ट चैनल विदानी ब्लॉगर ब्लॉग में आपका बहुत बहुत ज़्यादा स्वागत है। तो आप लोग सब मस्त होना कि नहीं? आप सौरभ हिट्स आदमी हो यार, मस्त होने चाहिए आप। तो आज अपनी बाइक की फर्स्ट सर्विस है। बाकी वेदर भी अच्छा है, व्यू भी अच्छा है जगह। चेक करो, ये लीन मार दी हमने पूरी नीचे तक, एक और लीन। चेक करो, पूरी स्पीड में लेकर जाते हो? हाँ जी, बाइक तेज चलाते हो? नहीं नहीं झूठ बोल रहा है। कंपनी कौन सी है? KTM RC 200। हाँ सौरभ हिट्स। सौरभ हिट्स, हाँ हाँ तुम्हारा नाम है? हाँ ये पेज है तुम्हारा इंस्टाग्राम जी। ऐसे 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 है ना? हाँ जी सर, हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ओके सर, थैंक यू। आओ बैठ अंदर, चलते हैं अंदर को अभी। ट्रैफिक ट्रैफिक ट्रैफिक। कोई ना, निकलते हैं अभी गाइस। चेक करो बाकी रिएक्शन। बहन दे आजा। तो गाइस देखते हैं अब। A few moments later. वॉश हो गई है अपनी बाइक। चेक करो, अपना नाम सौरभ हिट्स। वॉशिंग हो गई है इसकी, शायद मेरे को लग रहा है हाँ हो चुकी है। चेक करो, वॉश होके आ गई अपनी बाइक। चेक करो। तो गाइस इंजन ऑयल इसका चेंज हो गया। चेक करो गाइस, चैन ऑयलिंग हो रही है। टोटल है बिल 1200 रुपये का। ओके गाइस, सर्विस वगैरह हो गई है बाइक की। तो चलो आगे मिलते हैं गाइस, चलो चलते हैं होम अपने अब। भाई पुल्स हमारे सामने, चेक करो। आगे रिएक्शन बस करो। पानी आ रहा।
पब्लिक बाइक की सर्विस हो गई है बस। क्या करोगा जी पूरी कि नहीं मेरे को नहीं हुआ था कुछ बैठे बैठे गाइस स्पीड पानी पानी यार अभी अभी बहुत हो गया ये चला गाइस मेरे पानी नहीं रहते बीच में आ गए 2024 से इसका भी था अच्छा था 2025 आने वाले 5 साल मेरे हैं बस यूट्यूब पर जहाँ मर्जी ठीक है आने वाला साल मेरा है आज टाइम अपना है भाई ठीक है तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।